अरे भाई आजकल बहुत सिगरेटें पी जा रही है यार। हाँ भाई, बहुत सिगरेटें पी जा रही है जमाना ही आजकल। खराब। तू तो नहीं पी रहा की? ना ना, मैं नहीं पीता सिगरेट मिगरेट, अपन सिगरेट से दूर रहते हैं भाई। हाँ पीना भी नहीं चाहिए, आजकल जमाना बहुत खराब है। 2 मिनट जरा, कॉल आ रहा लोग है। यार कर ले लोग भी यार क्या, जमाना बहुत हेलो। खराब हो गया। हेलो। आवाज क्यों नहीं आ रही है यार?